हेलो एवरीवन, होप यू ऑल आर डूइंग गुड। तो अब देख लो, इस टाइम पे स्नो पड़ रही है। मैंने सोचा था आज क्लास के बाद जिम जाऊंगा क्योंकि बिल्कुल भी स्नो नहीं थी, ना पानी था। ऊपर से मैं स्नीकर्स डाल के आया हूँ, स्नो बूट तक नहीं डाले। मेरी अभी क्लास चल रही थी, लेकिन वहाँ पे फिर सिक्योरिटी आई 7:30 और उन्होंने बोला कि स्नो हो रही है, वेदर कंडीशन ठीक नहीं है, तो क्लासेस कैंसिल हो गई। हमें घर भेज दिया और मेरी क्लास थी 8:45 तक। जो भी लोग जनवरी में आए हैं, वेलकम टू कनाडा गाइस। दिस इज कनाडा। तुम्हारी फर्स्ट विंटर है, एंजॉय करो।